हेलो भाई लोग, तो आज हमारी बाइक ख़राब हो गई है तो इसको हम रिपेयर करेंगे पूरी। ये इसका कवर निकाल दिया, ये क्लिच प्लेट निकालने वाले हैं अभी। क्या है कि पूरा सर्विस करेंगे भाई बाइक का। ये क्लिच प्लेट निकाल दी। ये देख सकते हैं पूरी बाइक को खोल दिया है, कम जल्दी है पड़ी है। ये इसकी टाइमिंग चेन और ये इसके साइड में लगने वाले पैनल। ये अभी ट्यूब लगाते हैं। अभी ये ब्लॉक हेड, ये ब्लॉक लगा दिया। ये पिस्टन है। क्या है कि इसमें बोर कराया है तो 100 का है अभी। ये इसकी क्लिप प्लेट डाल दी वापस सर्विस करके एकदम, क्योंकि क्लिप प्लेट इसकी एकदम सही थी। सिर्फ इसकी बाइक धुआं दे रही थी, देखो मोबिल ज़्यादा खा रही थी और धुआं दे रही थी, तो इसी के लिए हमने इसमें बोर करा के नया पिस्टन डाल दिया है। जैसे हमारी बढ़िया है। दूसरा इसमें कुछ फॉल्ट नहीं था, सिर्फ धुआं दे रही थी। और ये देख सकते हैं वाल तो कुछ सेट कर दिया हमने। इसमें गैप देख सकते हैं थोड़ा सा एकदम। ये देख सकते हैं दोनों में इतना ही सेम है, दोनों वाल में। और इसमें भी देख सकते हैं कि ये थोड़ा सा गैप भी दोनों में सेम है। का काम हमारा पूरा हो गया। इसमें ऑयल, बिना ऑयल के नहीं चलेगा। मिलाई क्योंकि ऑयल एकदम नया लग रहा है तो इंजन पूरा क्लीन कर दिया था हमने। देख सकते हैं ये आवाज़।